टाइटल देख के आपको आइडिया तो हो गया होगा कि आज हमारी वीडियो किस टॉपिक पे है। तो आज हमारी वीडियो बॉनफायर डिनर विद फैमिली टॉपिक पे है। तो आपको सारी चीज़ें आज शेयर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। और व्लॉग आज शाम में स्टार्ट कर रहे हैं, तकरीबन मगरिब के टाइम पे, क्योंकि आज जो प्लानिंग हम लोगों ने की है वो बॉनफायर डिनर की प्लानिंग है विद फैमिली। तो आपको मैं थोड़ा सा इसको डिस्क्राइब कर दूँ कि बॉनफायर डिनर हमने क्या रखा है कि आप बेहतर जाने, जिस तरह की सर्दियाँ भी चल रही हैं, छत के ऊपर फायर का जो हम लोगों ने इंतज़ाम किया है, फायर लगाएंगे, उसके बाद गैदरिंग होगी, कुछ सॉन्ग्स वगैरह को हम लोग वहाँ पे सॉन्ग्स प्ले करेंगे, कुछ गेम वगैरह खेलेंगे। उसके बाद फैमिली डिनर होगा, उस फायर के जो है साइडों के अंदर बैठ के हम लोग खुद से लगा के या डिनर करेंगे। तो ये बॉनफायर हम लोगों ने प्लान किया है। तो अभी कुछ उसकी चीज़ें हम लोग जो है लेकर आए, जिसमें लकड़ी है और जो खाना बनाने की चीज़ें हैं, बिरयानी है। और देखते हैं शाम में अगर कुछ उसके अंदर बारबेक्यू, अगर हम लोगों ने प्लान किया तो बारबेक्यू उसके अंदर लेकर आएंगे। तो वक्फा आपको दिखाते रहेंगे, जैसे जिस तरीके से हम लोग प्लानिंग करते रहेंगे। अच्छा, ये आप लोगों की शिकायत ज़रूर मुझसे रही होगी कि मैं व्लॉग बहुत लेट डालता हूँ। तो इसकी रीज़न ये है कि मेरे पास टाइम नहीं है। टाइम बहुत शॉर्टली अभी मिल रहा है, क्योंकि पर्सनल कुछ काम चल रहे हैं। तो वो जैसे ही वाइंड अप होते हैं तो उसके बाद इंशाल्लाह प्रॉपर हम जो है अपने यूट्यूब चैनल को देखेंगे। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट्स कर दीजिएगा। और अगर मेरा व्लॉग अच्छा लग रहा हो आप लोगों को, कुछ या इसमें कुछ आप चाहते हैं चेंजिंग लाऊं, तो कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। तो अपना खास ख्याल रखिएगा। मुलाकात करते हैं सेटअप की तरफ। भैया टमाटर किस लिए? हरीश भाई कहाँ गए? हाँ, ये वाली लकड़ियाँ अच्छी रहेंगी। हाँ, ये कितनी ले रहे हो? एक ही ले लो। कौन से? ये वाला बम्बू? ठीक है, देख लो। अच्छा, आग लग जाएगी इसमें? और अब हम लकड़ी लेने आए, क्योंकि बॉनफायर हमने पार्टी प्लान की है। उस पार्टी के अंदर डिनर है और आग लगा के हम लोग बैठेंगे फैमिली। तो अवेश भाई आप देखें किस तरीके से मेहनत कर रहे हैं। ये हाँ हाँ, ये देखें, इसको हम यूज़ करेंगे शाम में। एक किलो लेके वहां से लेके यहाँ तक मैं उठा कर लेके आया हूँ। उसने कुछ भी देखा, मैं सारी वीडियो बनाने में लगा बना। दिख नहीं रहा। अब बोले क्या बोला तूने? आराम से आप बोले, क्या बोल रहे हो? वहां से यहाँ तक मैं उठा के लेके आया हूँ, कुछ भी नहीं करा। अच्छा, वीडियो बना रहा खाली बस। बाइक किसने चलाई है? बाइक थोड़ी चलाई है, बाइक की टेंशन थोड़ी है, इसको पकड़ने की टेंशन है। अच्छा, इसको पकड़ने का देख सकते हैं कि तैयारियां स्टार्ट कर दी है हमने। और यहाँ पे हमने बल्ब लगाना था, कि बल्ब लगेगा तो फिर थोड़ी सी छत पे रोशनी होगी, जिसके हवाले से इलेक्ट्रिशियन का काम हमने कहा पर्सनली खुद कर लें तो और अच्छी बात है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने अभी ये प्लग लगाए सामने, अभी इसमें लगाएंगे, फिर लाइट ऑन होती है। बल्ब हम लोगों ने भी मंगाए, ये बल्ब आ चुके हैं दोनों। और फर्दर जब ये पूरी तैयारी कर लेंगे फिर आग लगाएंगे। फुप्पो वाली आग नहीं, वैसे अगर हम बॉनफायर वाली आग लगाएंगे। भाई कार्रवाई कर रहे हैं, क्या कर रहे हो भाई? ये मेहनत, ये तार लग रहा है, लग गया। ये बल्ब को कार्रवाई करते हुए बल्ब थोड़ा सा जगबुग कर रहा है। और तकरीबन हम लोगों ने काम कर लिया है, ये लगा चुके हैं। अब लाइट अगर स्टार्ट होती है तो उसके बाद आपको दिखाते हैं कि लाइट कैसे स्टार्ट होती है। और इतनी देर से मेहनत कर रहे थे हम लोग, और लाइट वगैरह जल जाए ऊपर की छत की, तो फिर उसके बाद उसी तैयारी करते हैं। क्या हुआ? जल चुकी है लाइट, और ये रोशनी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी रोशनी हो गई है। और उसके बाद थोड़ा सा काम और है, वो करेंगे। बॉनफायर के लिए हम लोगों ने डिसाइड, ये दिखाइएगा, बॉनफायर के लिए हम लोगों ने ये जो जगह डिसाइड की, यहाँ पे हम लोग जो है अभी लकड़ी वगैरह लगाते हैं। तो फिर लकड़ी वगैरह लगाने के बाद बॉनफायर करेंगे। अभी आ चुका है, कामयाब हो चुके हैं। चलो भाई, अब ये काम हो चुका है। अब हम आ चुके हैं, अभी हम निकालेंगे फिर कैंची से। अभी छोटी सी कैंची हम लेकर आए, इस पर
हाँ, इसकी जो लकड़ी को हम करेंगे साफ थोड़ा, ये जिसकी वजह से। अच्छा, इसके भाई झाड़ू लगानी है और इसके बाद ये कर तो रहे हो तुम, इसके बाद लगेगी झाड़ू। ये देखें, ये टैलेंट, ये टैलेंटेड, आय हाय। ऐसी बार आई है पूरा का पूरा। इसकी लकड़ी इसको नहीं निकालो, छोड़ दो, इसको नीचे रखो, इसको नीचे रखो। ये देखें, अब वो जो दूसरी वाली लकड़ी है ना वो लेकर आओ, और इसके लिए हमें ईंटें चाहिए होंगी, कुछ ईंटें मिलेंगी, तो ईंटों के बाद हम ईंटें लगाएंगे। ईंटें भी चाहिए इसके लिए। जी जी, ईंटें बहुत आ जाएगी। अब इसके लिए ईंटें लेकर आओ। ये लकड़ियाँ भी आ चुकी हैं, ये लकड़ी भी आ चुकी है बम्बू वाली, और दूसरी वाली लकड़ी भी आ गई है। और अब ईंटें ला के इसको थोड़ा सा राउंड के अंदर ईंटें जमाएंगे, बीच में आग लगाएंगे। चारपाई भी है, कुर्सियाँ भी हैं, उसके बाद गैदरिंग। अब आप देखिए, स्टार्टिंग कर चुके हैं, और आप जैसे देख सकते हैं कि बीच के अंदर हम लोगों ने गोल दायरा बना दिया है और उसमें आग लगा चुके हैं। अब सब एक बार वन बाय वन सब आएंगे, अब राउंडिंग में बैठेंगे। तो यहाँ पे तैयारियाँ स्टार्ट हैं, और जिस तरीके की सर्दी है, सर्दी के अंदर बहुत ही मज़ा आ रहा है इस सर्दी के अंदर ये हीट लेते हुए टांगों की बहुत ही पूरी बॉडी को सुकून मिलता है। और ये जैसे आप देख रहे हैं कि लकड़ी ख़त्म हो चुकी है, अब दूसरी लकड़ी लाके लकड़ी लगा रहे हैं। बिरयानी का ढक्कन खुल चुका है और खुशबू बहुत ही प्यारी आ रही है। और ये देखें, इसमें जो है इसको मिक्स किया जा रहा है तेल वाली बिरयानी को, क्योंकि मिक्स अगर नहीं करेंगे तो किसी के पास फीके चावल चले जाएंगे, किसी के पास मसाले वाली बिरयानी। तो इसलिए इसको मिक्स किया जा रहा है, और ये बॉन फायर की तरफ हल्के हल्के आए हम। उसके बाद बिरयानी को प्लेट के अंदर डालने के बाद एक
बिरयानी के साथ टिक्का भी अवेलेबल था, सबने वो खाया। और बॉन फायर जो हम लोगों ने प्लानिंग की थी वो बहुत अच्छी जो है ना एग्जीक्यूट हो चुका है और सबने अच्छी तरीके से खाया। खा लिया इंशा? हाँ खा लिया। ये सामने आप देखें सारे बैठे में। शाहजैन भाई जो है पता नहीं क्या कर रहे हैं, कब से आग को छेड़ रहे हैं, कोई गुस्से के अंदर है। लकड़ियाँ सारी जल चुकी हैं, एक लास्ट लकड़ी ये है जो शाहजैन इसको से। कैसा लगा आप दोनों को? इन दोनों को? आप दोनों को, आप और आपके पीछे। यार भाई अगर व्यूज पे इस पे लाइक हो रहा है इस पे पैसे भी चल रही है तो फिर मेरा भी आधा एक चुड़ैल दिखाता हूँ, तुम सबको सफर करो। ये देखो क्या था, ऐसा क्यों? क्या देख सकते हैं हमारे घर का अजूबा, सबसे बड़ा अजूबा में सबसे बड़ा। सबसे बड़ा अजूबा। क्या खाया अजूबे आपने? मैंने टिक्का बनाया और बिरयानी। बिरयानी। हाँ पैर नीचे लेके आ कोयले में। अच्छा, कोयले में पेड़ चले थे आपके? नहीं आ... जैसे कि ये आप देख सकते हैं हमारे घर का अजूबा। ठीक है, अच्छा व्लॉग को जो है हम यहीं एंड करते हैं क्योंकि सारा काम हो चुका, अब कुछ काम करना है तो हम व्लॉग को यहीं एंड करते हैं। तो हमारे व्लॉग को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए, लाजमी कर दीजिएगा, या आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करें। ठीक है, छोटी सी नहीं बहुत